वड़ा पाव पाव भाजी खाकर बोर हो गए हो तो ये मसाला पाव ट्राई करो। जिसके लिए हम कढ़ाई के अंदर ऐड करेंगे ज़ीरा, राई, बारीक कटा हुआ करी पत्ता, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, अदरक लहसुन पेस्ट ऐड कर लेंगे, हल्दी, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर लेंगे और इसको भून लेंगे। उसके अंदर हम बारीक कटा हुआ धनिया ऐड कर लेंगे और आलू को मैशर की मदद से मैश कर लेंगे बिल्कुल अच्छी तरीके से। बाद में इसके अंदर थोड़ा सा नींबू का रस ऐड करेंगे। तवे पे ऑयल गर्म करके कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया को हम लगाकर सेक लेंगे। उस पर इमली की चटनी लगा लेंगे और फिर उसके अंदर हम थोड़ा सा मेयोनीज़ लगाकर गार्निश कर लेंगे। हमारा मसाला डाल देंगे, फिर बारीक कटा हुआ प्याज और हरा धनिया डाल के एंजॉय करेंगे।